हेलो दोस्तों, मैंने ये फ्लिपकार्ट से कुछ ऑर्डर किया था। लगता है बास ट्रबल का बोर्ड ऐसा कुछ है। तो मैं अभी उसका अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ ये कैसा है। तो मैं अभी उसका अनबॉक्सिंग करता हूँ। तो दोस्तों, ये 3 आईसी वाला सब ऊपर नहीं, रेगुलर बास ट्रबल और मिड रेंज वाला एम्पलीफायर है जो मैंने ऑर्डर किया था। तो उसमें ये सारे नंबर तो उसने निकाल दिए हैं। एक आईसी में नंबर लगाया हुआ है, वो वही है, LM324 वाला ही आईसी है। और कुछ लगता है LM324 वाले सभी वही आईसी है। तो ये सराउंड बोर्ड है और ये राजहरी इलेक्ट्रॉनिक्स वाले ने उसको सेल किया है। और उसमें ट्रबल, मिड, बेस, बैलेंस, वॉल्यूम ये सब लगाने का उसने बताया है। और यहाँ एम्पलीन लेफ्ट, ग्राउंड, राइट लगाने के लिए है। वहाँ वोल्टेज कहाँ देना है वो देखना पड़ेगा। ऐसे वाइट कलर का बोर्ड है ये। वैक्स बराबर साफ नहीं किया, ऊपर से आप देख सकते हैं वैक्स बराबर साफ नहीं किया। तो अभी उसको ये यहाँ लिखा है बराबर, देखो, ये देख लो, +-12 यहाँ देना है। देखा, यहाँ लिखा है ये +-12 यहाँ पर देना, 12 वोल्टेज देने का है उसमें। तो यहाँ लिखा है, यहाँ पर ये कैपेसिटर के नीचे लिखा है ना, +-। वोल्टेज देना, कितना देना है मुझे वो उस पर देखना पड़ेगा उसकी वेबसाइट पर जाकर। और वैसे तो ये सारे अच्छी क्वालिटी के ये सब PF दिखते हैं। और उसमें वॉल्यूम कैसे लगते हैं मुझे पता नहीं है, लेकिन उसको ज़रा सर्च करना पड़ेगा। होल दिया है उसके, देखो ये सारे होल वॉल्यूम लगाने के लिए दिए, पोटेंशियोमीटर लगाने के लिए सारे होल दिए हैं। उसमें पोटेंशियोमीटर लगा देंगे तो चालू हो जाएगा, बिना पोटेंशियोमीटर से चालू नहीं होगा। और ये क्लीनिंग अच्छा नहीं किया, ये सारे वैक्स यहाँ छोड़ दिया है, आपने देखते रहते हैं ये पूरा वैक्स यहाँ छोड़ दिया है, सारा वैक्स यहाँ छोड़ दिया है। बोर्ड की क्वालिटी ठीक है। तो उसका प्राइस मैंने आपको बता दिया कितना है। इसका प्राइस 548 रुपीज़ मैंने पे किया है, 548 रुपया। और ये फ्लिपकार्ट पर DIY कास्ट बास ट्रबल वॉल्यूम बैलेंस मिड रेंज के नाम से ये उनको बेचते हैं फ्लिपकार्ट पर। और ये मैंने 548 रुपये में उसको ख़रीदा है। तो उसका लिंक भी मैं डाल दूंगा नीचे, आप परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन कोई उसका टेस्ट अभी हो सकता नहीं है, क्योंकि ये पोटेंशियोमीटर उसमें लगाने पड़ेंगे। और ये भी नहीं बताया उन्होंने कि कौन सी वैल्यू वाले पोटेंशियोमीटर लगाने हैं, 47 के लगाने हैं या 100 के लगाने हैं, 50 के लगाने हैं, कौन से लगाने हैं। मुझे उसकी वेबसाइट पर जाके थोड़ा सर्च करना पड़ेगा, तभी पता चलेगा। तो दोस्तों, मैंने उसमें ये सारा पोटेंशियोमीटर का वायर लगा दिया है। यहाँ पर ये ट्रबल का है, ये मिड का है, ये बेस का वायर है, और ये बैलेंस का है, और ये वॉल्यूम का है। इस तरह से मैंने सारे पोटेंशियोमीटर के वायर यहाँ लगा दिए हैं। अभी वायर लगाने का मेरा मतलब यही था। ऐसे तो मैं डायरेक्ट पोटेंशियोमीटर भी उसमें लगा सकता था, लेकिन अगर बोर्ड में कोई तकलीफ आ गई
तो पोटेंशियोमीटर निकालना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, इसलिए वायर लगाए। अगर बोर्ड में कोई तकलीफ है तो वायर इजी निकाल सकते हैं। और यहाँ मैंने ये ऑडियो इनपुट का सॉकेट लगा दिया है, ये ऑक्सो सॉकेट लगा दिया है, यहाँ ऑडियो आउट का सॉकेट लगा दिया है और यहाँ ये डीसी 12 वोल्ट का सॉकेट लगा दिया है। इस तरह से ये सारा तैयार कर दिया है। अभी देखते हैं कि उसमें से आवाज़ कैसी आती है। तो अभी मैं उसको चालू कर रहा हूँ। मैंने कल ऐसे भी टेस्ट किया था लेकिन कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, तो मैं फिर से आज चेक कर रहा हूँ कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। कुछ पता नहीं चलता, क्योंकि मैं उसका जो उन्होंने जो डायग्राम भेजा है वो मैं आपको दिखाऊंगा। और यहाँ उसने लिखा है कि एम्पलीफायर इन, और यहाँ तो कुछ लिखा ही नहीं है क्या है, RGL। तो ये इन है और ये आउट, ये ऑडियो इन है और ये ऑडियो आउट, ऐसा उसने लिखा है। लेकिन ये करने से कोई साउंड नहीं आता। एम्पलीफायर में साउंड आता है लेकिन उसमें साउंड नहीं आता। मैं आपको ये दिखाता हूँ। तो मैं उसका जो उसने वेबसाइट पर जो रखा है उसका डायग्राम वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी ये मैं लाया हूँ यहाँ पर, मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये ऑडियो आउट है, ये ऑडियो इन है। और यहाँ पर सिर्फ उसने LGR लिखा है, ऑडियो इन आउट ऐसा कुछ लिखा नहीं है। और यहाँ एम्पली इन लिखा है, तो ये क्या है पता नहीं है। लेकिन उसके सर्किट में उसने जो वेबसाइट पे रखा है उसमें ये नीचे वाला है जो रेड, ब्राउन और ब्लैक, वो उसने एम्पली इन है, वो यहाँ ऑडियो इन की तरह से उसने ये बताया है। देख लो, ये कंपैरिजन में ऐसे बनाया है उसको। और दूसरी बात ये है कि ये आप देखते हैं एक कैपेसिटर तो उसमें बताया है, जो एक कैपेसिटर है वो तो उसने यहाँ बताया है IC के साथ में, देखते हैं यहाँ पे वो। लेकिन ये दूसरा कैपेसिटर ये मिडल में है, दूसरा कैपेसिटर मिडल में है जो आप देख रहे हैं, दूसरा कैपेसिटर मिडल में है। वो कैपेसिटर यहाँ नहीं लगाया होगा, उसका स्पेस उसने खाली रखा है। तो क्यों ऐसा रखा है पता नहीं है। और पोटेंशियोमीटर को यहाँ बताया उसने, इसी तरह से मैंने सारे जगह लगा दिए हैं। वॉल्यूम में 47K का लगाया है, बैलेंस में 47K लगाया, और बास ट्रबल और मिड में मैंने 100K के लगाए हैं ये सारे। अभी उसका मैं वॉल्यूम ऑन करके आपको दिखाता हूँ। मुझे कुछ डिफ़िकल्ट लगता है उसमें, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैंने ये सारा सर्किट चालू कर दिया है, लेकिन प्रॉब्लम ये है, देखो ये ऑडियो में कोई आवाज़ नहीं आ रही। अभी एम्पलीफायर भी मैंने ऑन कर दिया है, लेकिन ये ऑडियो में कोई आवाज़ नहीं आ रही। ये क्या प्रॉब्लम है ये मुझे पता नहीं है। यहाँ टच करते हैं तो बहुत सारा आवाज़ आता है, देखो ये तो पता नहीं ये इनपुट है और ये इनपुट है, पता नहीं कौन सा इनपुट है। तो अभी मैं उसको वायर चेंज करके चेक करूँगा क्या होता है, क्योंकि ये लोग गड़बड़ कर देते हैं, कुछ पता नहीं चलता ये कैसे होता है। जो मैंने पहले दिखाया उस तरह के ये इसमें ऑडियो आउट है और ऑडियो इन है, तो लेकिन करते हैं, लेकिन कोई देखो ये कोई आवाज़ ही नहीं आ रहा है। अभी मैं उसको चेंज करके देखता हूँ क्या होता है। अगर नहीं होता तो ये बोर्ड भी मुझे रिटर्न करना पड़ेगा, इसलिए मैंने पोटेंशियोमीटर उसके हॉल में फिट नहीं किए थे। अगर पोटेंशियोमीटर हॉल में फिट कर देता तो उसको निकालना बहुत प्रॉब्लम हो जाता। तो अभी देखता हूँ चेंज करके क्या होता है। तो अभी दोस्तों मैंने ये इनपुट में आउटपुट डाला है, और आउटपुट में ये जो आउटपुट इनपुट दिखा रहा था उसमें मैं एम्पलीफायर का आवाज़ आउट कर रहा हूँ। तो अभी देखते हैं क्या होता है। तभी उसमें मैं पावर दे रहा हूँ। मैं आपको ये दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ है। देखो ये उसने ऑडियो आउट दिखाया है, ये ऑडियो आउट है, रियल में ये ऑडियो इन है और रियल में ये ऑडियो आउट है। देखो ये ऑडियो इन है, या उसने लिखा है ऑडियो इन है,
ये रियल में एम्पलीफायर में जाता है, और ऑडियो आउट है ये रियल में, ये उसमें से इन देना पड़ता है। ऐसी गड़बड़ करते हैं। तो अभी मैं उसका साउंड चालू करके देखता हूँ क्या होता है। तो दोस्तों ऐसा होता है, ये लोग खोटा प्रिंट लगा देते हैं और उसमें इंफॉर्मेशन भी गलत देते हैं। देखो ये अभी ये पिन में आवाज़ आ गया, देखो देखो आ गया ना आवाज़, ऐसा होता है। देखो अभी आवाज़ आ गया है। तो ये लोग जो वेबसाइट पर जो सर्किट में उन्होंने दिखाया है वो गलत है। ये रियल में उसमें ऑडियो इन देने का है और रियल में उसमें ऑडियो का आउटपुट है जो एम्पलीफायर में जाता है, लेकिन उन्होंने गलत प्रिंट किया है। तो अभी उसका साउंड टेस्ट करके मैं ये वीडियो को ख़त्म करूँगा। उसका साउंड टेस्ट मैं कर लेता हूँ। थोड़ा हमिंग है लेकिन क्यों ये पता नहीं। तो भी उसका साउंड टेस्ट करके मैं आपको सुनाता हूँ कैसा है। अभी मैंने ये चालू कर दिया है, देखो ये 4440 का एम्पलीफायर है। इसका ये ट्रबल खोल रहा हूँ मैं। सराउंड का स्विच है, अभी सराउंड में ऑफ कर देता हूँ। बहुत लंबा फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों इस तरह से उसका ये साउंड टेस्ट आपको मैंने दिखा दिया। बहुत टाइम लग गया फिगर आउट करने में। ये एम्पलीफायर इन लिखा था, उसके अंदर बहुत कंफ्यूजन हो गया। अगर ऐसा लिखा होता कि ऑडियो इन ऑडियो आउट तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। और आप चाहे तो ये सारे पोटेंशियोमीटर उसके अंदर भी लगा सकते हैं। मैंने उसके अंदर क्यों नहीं लगाए, क्योंकि अगर वापस देना पड़े तो पोटेंशियोमीटर लगाना बहुत तकलीफ वाला है। और उसमें ये DC 12 वोल्ट से ये चलता है। और ये मैंने 4440 का जो एम्पलीफायर है उसके ऊपर आपको टेस्ट करके बताया है। तो अभी मैं ये वीडियो यहाँ समाप्त करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ऐसे तो ये बोर्ड इतना ख़राब नहीं है, अच्छा साउंड देता है। और उसका IC उसकी रेज कर दिया है, आपसे देख सकते हैं। तो आप चाहे तो खरीद सकते हैं, लेकिन उससे अच्छे बोर्ड भी मार्केट में आते हैं। 3 IC है इसलिए मैंने उसको बाय किया है। लेकिन मिड रेंज पूरा नहीं खोल सकते, मिड रेंज उसमें कम खुलता है। मिड रेंज खोलते तो ट्रबल सेट करना पड़ता है, ट्रबल सेट करते तो मिड रेंज को सेट करना पड़ता है, थोड़ा प्रॉब्लम वाला है। तो थैंक यू। अभी मैं साइन ऑफ करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।